गाइस, राम राम सबको। वेलकम टू माय चैनल लक्ष्मी एसी पॉइंट। सो आज हम पैकेज एसी की सर्विसिंग एंड गैस चेक और एसी पूरा चेक करेंगे। 11 टन का पैकेज एसी है और एक 11 टन का डटेबल एसी भी है। सो ये है हमारा पैकेज एसी, ब्लू स्टार कंपनी का है। तो सर्विस के लिए हम आए हुए हैं, साथ में हम गैस चेक करेंगे, वोल्टेज चेक करेंगे, एम्पियर चेक करेंगे। तो ये है दूसरा पैकेज। ये नीचे कूलिंग कॉइल आती है और ऊपर ब्लोअर मोटर आती है, मोटर और ब्लोअर दोनों साथ में। और ये है उसका डिस्प्ले, और ये है उसका डक्टी। और यहाँ पे गैस चेक हो रहा है। पैकेज एसी के लिए टेरेस बैंक्वेट हॉल में लगा हुआ है और टेरेस पे पैकेज एसी का सिस्टम लगा हुआ है। वो पूरा जैसे कि आप देख सकते हो, पैकेज एसी में 22 नंबर का गैस है और 50-55 पाउंड जैसा शो कर रहा है। दोनों लाइन में सेम गैस है, तो गैस का तो प्रॉब्लम नहीं है। रेगुलरली 60 पाउंड गैस होना चाहिए, पर पाइपिंग लंबी होने की वजह से थोड़ा बहुत गैस कम है। तो इसको हम लास्ट में टॉप अप कर देंगे 22 नंबर गैस को। और ये दूसरा सिस्टम भी हम ऐसे ही चेक कर लेंगे। और हाँ, पैकेज एसी में चार्जिंग लाइन गैस चेक करने के लिए हमेशा सक्शन में ही लगानी है। यहाँ पे सक्शन लाइन लिखा हुआ है, ये दोनों सक्शन लाइन है। ये दोनों सक्शन लाइन में अपने गैस प्रॉपर चेक कर सकते हैं। और डिस्चार्ज लाइन मतलब लिक्विड लाइन में प्रेशर ज़्यादा आता है, तो उसमें कम्प्लीटली गैस चेक नहीं होगा।
हाथ बंद करा दो, यहीं से ऊपर से नहीं हो रहा।